चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब करने के बाद उसके बगल में जो बेल का आइकन है प्लीज़ आप इसे ज़रूर प्रेस करें और ऑल पर प्रेस करें ताकि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं नम्रता भदौरिया, इंडियन यूट्यूबर, और आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी सर्दी जुकाम और कफ से आप कैसे छुटकारा पा सकते हैं मात्र 5 मिनट में। तो दोस्तों, वीडियो में बने रहिए और मैं आज का नुस्खा आपको ऐसा बताऊंगी जिस नुस्खे को आप बना करके रख लीजिए एक शीशी में और सर्दी भर इसको रखिएगा। जब कभी भी ऐसा लगे कि जुकाम है आपको तो तुरंत आप उसको खा लीजिए। तो चलिए, वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों में शेयर करना और चैनल पर पहली बार है चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो ये देखिए, यहाँ पे मैंने लिया है लहसुन। तो इसकी हम ले लेंगे कलियाँ 20, यानी लहसुन की कलियाँ हमें 20 चाहिए। दोस्तों, लहसुन सर्दी जुकाम से लड़ने में काफ़ी मददगार होता है। लहसुन में एंटीबैक्टीरियल, एंटीवायरल और एंटी फंगल होता है। सर्दी जुकाम के संक्रमण को लहसुन बहुत तेज़ी से ख़त्म करता है। तो ये देखिए, इस टाइप से मैंने लहसुन की कलियां ले ली हैं 20 और इन कलियों को हम छील लेंगे, यानी कि छिलका निकाल देंगे इसका इस तरीके से, इस टाइप से। इसी तरीके से हमें सारे लहसुनों को छीलना है, लहसुन की कलियों को छीलना है। और दोस्तों, ये नुस्खा मेरी सासू माँ ने मुझे बताया है, इसलिए मैंने सोचा आप लोगों के साथ मैं वीडियो शेयर करूं। तो ये देखिए, मैंने सारे लहसुनों के छिलके निकाल दिए हैं। अब हम चलते हैं गैस की ओर। गैस पर यहाँ पे मैंने लिया है तवा, जो रोटी सेकने वाला होता है, लोहे का तवा। आप चाहें तो कढ़ाई भी ले सकती हैं, कोई दिक्कत नहीं है। कढ़ाई ले लें या तवा ले लें, कोई दिक्कत नहीं है। अब इसमें हम डाल देंगे लहसुन और इनको हमें भूंजना है इस टाइप से। गैस का फ्लेम आप बीच का ही रखें, ज़्यादा एकदम से फुल पे ना भूंजें तो फिर ये अच्छे से नहीं भूंजेंगी। तो इस तरीके से इसको आप सेकना है। आपको तब तक सेकना है जब तक ये काला ना हो जाए, बिल्कुल काला करना है एकदम से। ये देखिए, ये धीरे धीरे ऐसे ही सिकता चला जाएगा, इस टाइप से आप इसको सेक लीजिए। ये देखिए, बिल्कुल काले हो गए हैं, आपको तब तक सेकना है। ये देखिए, भुन गए अच्छे से पूरा। अब इसको हम निकाल लेते हैं एक बाउल में। दोस्तों, मैंने नया चैनल एक और बनाया है, उसका नाम है नम्रता ब्यूटी टिप्स। आपको वहाँ पे ब्यूटी से रिलेटेड वीडियो मिलेंगी, आप उस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और उसका लिंक मैं दे दूँगी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो ये देखिए, इस तरीके से आप लहसुन को भूनना है। ये मैं तोड़ के दिखा रही हूँ, इस तरीके से आपको भूनना है लहसुन को। ये देखिए, तो आप इस तरीके से लहसुन को भूंज लें और इसके बाद में हमें इसका बनाना है पाउडर। आप पाउडर बनाने के लिए आप चाहें तो आप जो जिससे अदरक कूटते हैं उस कूटने को ले लें, या फिर आप किसी बेलन से पाउडर बना लें, क्योंकि थोड़ा सा तो आप मिक्सी में भी नहीं पीस सकते हैं। तो अगर ये आपके पास कूटने वाला हो तो ये इससे बना लें या फिर बेलन से बना लें। तो इसका एक बारीक पाउडर बनाना है। पाउडर बड़े आराम से बन जाएगा। और हाँ, ये जो रेमेडी मैं आपको बता रही हूँ, ये रेमेडी बच्चे बूढ़े सब लोग बड़े आराम से खा लेंगे। इसका टेस्ट खराब नहीं होता है और इसको खाने के बाद में 5 मिनट में आपको सर्दी में पूरा आराम मिलेगा। सर्दी जुकाम कफ में आप देखना, इसको ट्राई करना इस नुस्खे को। और इसको देखिए, इस टाइप से आपको बनाना है पाउडर, एक बारीक पाउडर बनाना है आपको। जब आप अच्छे से भूंज लेंगे तो बारीक पाउडर अपने आप से बड़े आराम से बन जाता है, कोई दिक्कत नहीं होती है। अब इसमें हमें दूसरा इंग्रेडिएंट्स मिलाना है शहद इस पाउडर में। तो चलिए शहद डाल लेते हैं। तो करीबन हम यहाँ पे 3 चम्मच शहद डालेंगे इस पाउडर में, इस टाइप से। ये देखिए दोस्तों, अगर आप चाहें तो इस रेमेडी को ज़्यादा बना सकती हैं। अगर आपके यहाँ ज़्यादा यूनिट है तो ज़्यादा रेमेडी बना करके आप रख लीजिए। तो ये इसको सभी लोग खा सकते हैं, बच्चे बूढ़े हर कोई, परिवार में हर कोई खा सकता है। सर्दी जुकाम तो सभी को होता है जब सर्दियों का मौसम आ जाता है। और जब सर्दी जुकाम हो जाता है ना तो इतनी दिक्कत होती है, नाक बंद हो जाती है, कफ जम जाता है, तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। इसको जब आप खाएंगे तो 5 मिनट में आपको चुटकी में आराम मिलेगा। तो इस तरीके से आप इसको मिक्स कर लीजिए अच्छे से, पाउडर को, शहद को। अगर आपको शहद कम लगे, ऐसा कोई इशू नहीं है कि मात्र 3 चम्मच शहद ही डालना है। अगर आपको कम लगे तो शहद और भी डाल सकते, कोई दिक्कत नहीं है। तो इस टाइप से आप इसको बना लीजिए और एक कांच की शीशी में, प्लास्टिक के बर्तन बिल्कुल ना रखें इसको, एक कांच की शीशी में इसको भर करके आराम से रख दीजिए। ये बिल्कुल ख़राब भी नहीं होता है। आप इसको आराम से स्टोर करिए पूरी सर्दी भर, कोई दिक्कत नहीं होगी, ये बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। अब इसको खाना कैसे है, अगर कोई बड़े लोग खा रहे हैं तो आप इतनी क्वांटिटी में उनको दे दें, तो आप उनको देखेंगे 5 मिनट में आराम इस नुस्खे से, इस रेमेडी से। दोस्तों, अब जब किसी बच्चे को दे रहे हैं तो उनको, बच्चे को कितना देंगे आप,
बच्चे को मात्र आप एक ऐसे इस तरीके से आप चटा दें, बस उंगली से लेकर के आप चटा दें, इतने में ही बच्चे को आराम मिल जाएगा। तो सर्दी जुकाम इससे हो जाएगा छूमंतर दोस्तों। तो इतनी ही क्वांटिटी में आप सुबह शाम दोनों टाइम चटा दें बच्चे को, और बड़े को ये मैंने चम्मच बताया था उतना खिला दें आप दोनों टाइम सुबह शाम। तो आप इस तरीके से खा लेंगे तो जमा हुआ कफ भी आपका बाहर निकल जाएगा दोस्तों, और जुकाम सर्दी जुकाम से फटाफट से आराम मिलेगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और दोस्तों में शेयर करना, और चैनल पर पहली बार चैनल सब्सक्राइब करना। मैं मिलती हूँ नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।